طريقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من خروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفرعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل وشاب نشا في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله قاليا فغازت عيناه الحديث. وقال الشاعر خواہشوں کا نہ دل میں ڈھیر لگے کچھ مقاصد بھی پاس رکھ اپنے تمام قسم کی تعریف وحدہ لا شریک کی ہے جس نے ہم بنی نوع انسان کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد یوں ہی بیکار و لاچار چرند پرند کی طرح نہیں چھوڑ دیا بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے وقتاً فوقتاً جب جب رسولوں کی ضرورت پڑی جب جب اس دنیا کے اندر انبیاء کرام کی ضرورت اور آوشیکتہ ہوئی رسولوں کو بھیجتے رہے چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا اور سب سے اخیر میں تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اللہم صلی وسلم علیہ. سامعین حضرات آج کے اس خطبہ جمعہ میں جس ٹاپک پر بحث کروں گا جس موضوع پر لنکشائی کروں گا دراصل وہ ایک بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. آئیے سب سے پہلے وہ حدیث سماعت فرمائیں. عن ابي هريره رضي الله عنه حضرت ابو هريره رضي الله عنه فرماتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا سبعة يذلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله کہ سات قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جو اللہ تبارک و تعالی کے عرش سائے تلے میں جگہ ملے گی اور اس دن اس سایہ کے علاوہ کوئی دوسرا سایہ کوئی دوسرا چھایا نہ ہوگا. ان میں سے پہلا شخص الامام العادل عادل حکمران انصاف حق کے ساتھ انصاف کرنے والا قاضی اور دوسرا شخص وشاب النشا من عبادت اللہ وہ نوجوان جس کی نشو نما
جس کی عبادت نشوونما اللہ تعالی کی عبادت کے ساتھ ہوئی ہو. تیسرا ورجل قلبه معلق في المساجد, تیسرا وہ آدمی ہوگا جس کا دل مسجدوں میں اٹکا ہوا ہو. اور چوتھا آدمی ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه, وہ دو آدمی ہوں گے جو صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں, اور ایک دوسرے سے جب جدا ہونا ہو تو اللہ ہی کے لیے جدا ہوتا ہو. پانچواں آدمی ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ, وہ آدمی ہوگا جسے ایک خوبصورت عورت مالدار عورت نے دعوت زنا دی, گناہ پر مدعو کیا تو اس نے کہا انی اخاف اللہ, بے اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتا ہوں, اللہ سے ڈر کر وہ کام چھوڑ گناہ کا کام چھوڑ دیتا ہوں. اور چھٹا آدمی ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, وہ آدمی ہوگا جس نے اس طور پر صدقہ کیا, اس طور پر دان و خیرات کیا کہ بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چل سکا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا صدقہ کیا, کیا دان و خیرات کیا. اور ساتواں آدمی ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه, وہ آدمی ہوگا جس نے تنہائی میں اکیلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کیا اور اس کے گناہوں کو اپنے گناہوں کو یاد کر کے رو پڑا اور اس میں شرمندگی محسوس کیا اور اس کے آنکھوں سے آنسو بہ پڑے. حضرات کل قیامت کے دن انتہائی ہولناک ہوگا اور لوگ ایک دوسرے سے بکھیر رہے ہوں گے, ہر کوئی پریشانی کے عالم میں مبتلا ہوگا, اور کل قیامت کا دن اتنا طویل ہوگا اتنا لمبا ہوگا کہ اس کی لمبائی کو سن کر انسان دنگ رہ جاتا ہے, انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مسافت 50,000 سال بتائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنة, کہ فرشتے اور جبریل علیہ السلام جس کی طرف چڑھ کر جائیں گے اس دن کی مسافت 50,000 سال کی ہوگی. جی ہاں دوستو, ایک سال کی نہیں, 100 سال کی نہیں, 500 سال کی نہیں, بلکہ 50,000 سال کے دن, وہ 50,000 سال کا دن ہوگا. اس دن اس قدر لوگ پریشان ہوں گے, اس قدر پریشانی اور تنگ دستی میں مبتلا ہوگا کہ لوگ بچے بوڑھے بچے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا, او لوگو اگر تم نے کفر کی راہ اختیار کی ہے تو اس دن کے عذاب سے اپنے آپ کو کیسے بچا سکو گے جس دن بچے کو بوڑھا بنا دے گا. اے دوستو, اگر تم نے ماں باپ کی نافرمانی کی ہے, اگر تم نے دوست پڑوسیوں پر ظلم اٹھایا ہے, اگر تم نے پڑوسیوں کی زمینیں ہڑپی ہے, اگر تم نے رسول کی کہنا نہیں مانا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہی ہوئی باتوں کے مطابق نہ چلا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کہی ہوئی مطابق اپنی زندگی کو نہ گزارا تو اس دن کے عذاب سے کیسے بچا پاؤ گے جس دن بچے کو بوڑھا بنا دے گا. سامعین حضرات, ہر کوئی اس دن اپنے اپنے پریشانیوں میں مبتلا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بسہ میں اس کا یوں نقشہ کھینچا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ یوم یفر شأن یغنیہ, کہ اس طرح فرمایا ہے کہ باپ اس دن بیٹے سے جدا ہوگا, بیٹے باپ سے الگ تھلگ ہوگا, ماں بیٹی سے بھاگے گی, بیٹی ماں سے الگ تھلگ ہوگی, ہر کوئی اپنے سے اپنے رشتہ داروں سے جدا ہوں گے, اس دن الگ ہی معاملہ ہوگا, ہر کوئی پریشانی میں مبتلا ہوگا اور سوچ رہا ہوگا کہ کہیں میرا باپ مجھ سے نیکی نہ مانگے, وہ سوچ ماں سوچ رہی ہوگی کہ کہیں بیٹی مجھ سے نیکی نہ مانگ لے, ہر کوئی اپنے سے الگ تھلگ ہوگا. آج تم اپنے اولاد کے پیچھے حلال اور حرام کمائی کا فرق نہیں کرتے ہو, دن رات اپنے کام میں ویست رہتے ہو, اللہ کے لیے وقت نکالا نہیں کرتے ہو, اللہ کے لیے نماز 5 وقت جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض قرار دیا
करता है उसको नहीं पढ़ते हो। अपने औलाद की खातिर, अपने दुनिया बनाने के खातिर तुम अपने हलाल और हराम का फर्क करते हुए बगैर जैसे भी जैसे मर्जी हो जिस तरह से चाहे माल और दौलत आ जानी चाहिए उसी फिक्र में रहते हो, और जिस अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको पैदा किया उसी के लिए वक्त नहीं निकालते हो। मिसाल के तौर पर आप एक क्यों मिसाल समझ सकते हैं, क्या आपने अपने घर में एक मजदूर बुलाया काम करने के लिए, अगर वो मजदूर आके बैठे रहे आपके घर में, क्या आप उसको शाम के वक्त लो अपने घर जाने के वक्त मजदूरी देंगे? हरगिज नहीं। तो फिर आपको आपके अकल में ये बात क्यों नहीं घुसती, भेजा क्यों खराब हो गया है, समझ में क्यों नहीं आता कि अल्लाह तबारक व तआला जिस अल्लाह ने तुमको पैदा किया है, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियबुदून, अल्लाह कहा है कि मैंने इंसान को सिर्फ और सिर्फ इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करे। तो जिस अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया तो तुम उस अल्लाह की इबादत क्यों नहीं करते हो? अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन तुमको कैसे गुनाहों से माफ करेगा, कैसे जन्नत में डाल देगा? तुम यूं समझ रहे हो कि जन्नत फ्री का काम है, यूं मिल जाएगा, अपने दुनिया में मस्त रहेंगे, मस्त और मगन रहेंगे और दुनिया आखिरत में अपनी जिंदगी बना लेंगे, जन्नत हासिल कर लेंगे? हरगिज नहीं। अगर तुम और एक मिसाल ले लीजिए कि इब्लीस शैतान जिसने एक रकात अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इब्लीस को कहा था कि मैंने आदम को पैदा किया तो तुम उसको सजदा करो, तो इब्लीस ने कहा था मैं आग से बना हूँ और आदम मिट्टी से बना हुआ है तो उसको सजदा कैसे कर सकता हूँ? तो उसने इस एक सजदा की इनकार की वजह से इब्लीस को अल्लाह तबारक व तआला ने मलून करार दिया, जहन्नमी करार दिया। और तुम दिन में हजारों सजदा छोड़ते हो तो तुम अपना खैर मनाओ, तुम किस काम के आओगे? सामने हजरात उस दिन अल्लाह तबारक उस दिन इंसान अपने अपने कैफियतों में अपने अपने परेशानियों को लेकर परेशान होगा। कोई दिन अल्लाह तबारक व तआला के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन इस कदर औला होगा कि हर कोई अपने अपने पसीनों में डूबा होगा, सूरज इतना करीब होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुदना शम्स यौमल क़ियामति मिन अल खल्क हत्ता तकून कमिक्दार मील, उस दिन सूरज एक मील के फासले पर आ जाएगा। सालिम बिन अमीर कहते हैं कि रसूल मैं नहीं जानता कि मील से मुराद ये जमीन की मसाफत मुराद है या वो सिलाई मुराद है जो जिस सिलाई के जरिए जिस लकड़ी के जरिए आंखों में सुरमा लगाया जाता। मुहतरम हजरात इस कदर उस दिन परेशानी होगी, इस परेशानी के आलम में भी अल्लाह तबारक व तआला के कुछ ऐसे बंदे होंगे जिसको अल्लाह तबारक व तआला अपने अर्श साए तले में जगा देगा, अपने छाव में जगा देगा। उनमें से पहला शख्स होगा अल इमाम अल आदिल, आदिल हुक्मरा, इंसाफ करने वाला काजी। मुहतरम हजरात वो मुखिया, वो सरपंच, वो मड्डा मंडल, वो सरदार जो अपने रियाया वालों के साथ, अपने गांव वालों के साथ, अपने शहर वालों के साथ इंसाफ से पेश आता हो, वो काजी नहीं जो घूस लेके, वो सरपंच नहीं जो घूस लेके इंसाफ करता हो, वो मुखिया नहीं जो अपने अपने तरफदारी कर अपने लोगों की तरफदारी करता हो। सामीन हजरात कौन जगह पाएगा जो इंसाफ के साथ हक के साथ फैसला करता हो, पंचायती बैठता हो तो हक को देखता हो, ना कि उस शख्स को देखता हो कि कौन हमारे रिश्तेदार है, हमारे पक्ष वाला कौन है, हमारे विरोधी कौन है, कौन अपने हैं, कौन पराये हैं, कौन करीबी है, कौन रिश्तेदारी है। मतलब हजरात आजकल तो यही होता है, इंसाफ करने के लिए बैठते ही बैठते हैं इसी मकसद से कि हमारे पक्ष का जो होगा उसी की तरफ इंसाफ होगा। मोहतरम हजरात आज गरीबों को इंसाफ नहीं मिलता क्योंकि वो सरपंच और मुखिया और इंसाफ करने वालों को पैसा दे नहीं पाते हैं। आप अपनी तरफ बात को नहीं लीजिएगा, हक बात है तो कड़वी जरूर लगेगी। सामीन हजरात इंसाफ अल्लाह तबारक व तआला के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन किस्म के काजी, तीन किस्म के सरपंच और मुखिया और इंसाफ करने हो, तीन किस्म के इंसाफ करने वाले होंगे, उनमें से दो किस्म के जहन्नमी होंगे और एक किस्म के सिर्फ जन्नती होंगे। उनमें से पहला काजी होगा जिसने हक को जाना, हक का
कटोला और हक को जानते हुए भी इंसाफ से काम नहीं लेगा, इंसाफ से काम नहीं लिया। दूसरा काजी वो होगा जिसने हक को जाना और हक के साथ फैसला किया। सामीन हजरत, जरूरत है लोगों को के इंसाफ करने बैठे तो हक को देखे। और उसमें से अब अर्शे इलाही के अर्शे साये में जगह पाने वाला दूसरा शख्स वशाहुन नशा बिइबादतिल्लाह, वो नौजवान होगा जिसकी नौजवानी अल्लाह ताला की इबादत में गुजरी है। मोहतरम हजरात, जवानी का दौर बड़ा ही हसास होता है, बड़ी ही कीमती होती है, बड़ी ही अनमोल होता है। जवानी में लोग ये सोच रहे होते हैं कि जवानी सिर्फ और सिर्फ इसलिए मिली है कि मौज मस्ती करें, जवानी तो सिर्फ इसलिए मिली है कि फिल्म हॉलों में जाके फिल्म देखें, फिल्म पीनी करें और दोस्तों के साथ पार्टियां मनाएं। जवानी सिर्फ और मिली है कि अपने दूसरों की बहू बेटियों पर आवाज़ें कसते फिरें। जवानी इसीलिए मिली है कि दूसरों को हम सताए। सामिन हजरत, ऐसा हर किसी नहीं, जवानी सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं मिली है। मोहतरम हजरत, जवानी की इबादत बुढ़ापे की इबादत से कई गुना बेहतर है। अल्लाह तबारक व तआला के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेकार ना जाने दो। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जवानी की इबादत बुढ़ापे की इबादत से कई गुना दर्जा बेहतर है, क्योंकि इंसान जब बूढ़ा हो जाता है तो उसके ना पढ़ने में नमाज पढ़ने में मन लगता है, ना सही से रुकू कर पाता है, ना सही से सजदा कर पाता है, ना कुछ कर पाता है। कुरान पढ़ना चाहता है तो चश्मे की जरूरत पड़ती है, फिर भी सही से पहचान नहीं पाता है। सामीन हजरात, जवानों अभी भी जवानी की उम्र बाकी है। जब अल्लाह ताला को जवानी की उम्र में खुश कर खुश क्या करो। एक हदीस में है कि जिस शख्स को जो शख्स अपने रब को जवानी के आलम में राजी करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको बुढ़ापे में भी इबादत अल्लाह की इबादत करने की तौफीक देता है। सामीन हजरात, अल्लाह तबारक व तआला का कल क़यामत के दिन किसी ला तजूल कदम अपने आदमा मिन इंदी रब्बिही हत्ता यसअलु अन खमसिन, किसी भी शख्स का कदम टस से मस नहीं हो सकता है यहाँ तक के उससे पांच सवाल किए जाएंगे और वो उसका जवाब दे दे। उनमें से पहले वन ही फी माफना, उसके उम्र के बारे में सवाल किया जाएगा कि उसको अपनी पूरी जिंदगी कहाँ गुजारा, कहाँ खपाया। वन शबाब की फी माफना, और उनमें से और दूसरा सवाल होगा उसकी जवानी के बारे में। मोहतरम हजरात, यहाँ एक काबिले गौर बात यह है कि जब उम्र के बारे में सवाल किया जाएगा तो जवानी को क्यों खास किया जाए। जवानी बहुत अनमोल है, इसीलिए यहाँ कहा गया वन शबाब ही फीमा अबला। मोहतरम दोस्तों, जवानी को गनीमत समझो और इस जवानी में और तंदुरुस्ती का हालत में इस तरह के आमाल कर लो कि कल क्यामत के दिन पछताना ना पड़े, कल क्यामत के दिन शर्मिंदगी का बाइस ना होना पड़े, शर्मिंदगी को उठाना ना पड़े। और उनमें से तीसरा शख्स होगा वरजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मसाजिद, अर्शे इलाही के साये तले में जगह पाने वाला वह आदमी होगा जिसका दिल मस्जिदों में अटका हुआ हो, यानी के वो मस्जिदों में शदीद मोहब्बत करता हो। जब वो मस्जिदों में आता हो नमाज पढ़ने के लिए तो सुकून कल्ब हासिल होता हो, सुकून इत्मीनान हासिल होता हो। जब मस्जिदों में आकर अल्लाह तबारक व तआला को याद करता हो तो उसको सुकून मिलता हो। आजकल नौजवान और बड़े हजरात, बड़े बूढ़े हजरात भी चलो अल्लाह ताला दिल का सुकून कहाँ ढूंढते हैं जानते हैं। आजकल के नौजवान खेलों में, फ्री फायर में और न जाने कितने मोबाइलों में कितने कितने खेल आते हैं, उसी में अपना दिल का सुकून तलाश करते हैं। सुकून तो अल्लाह तबारक व तआला के अल्लाह तबारक व तआला को याद करने से है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन्नुल क़ुलूब, अल्लाह तआला के जिक्र को जिक्र करने से, अल्लाह ताला को याद करने से, नमाज पढ़ने से, कुरान की तिलावत करने से, रसूल की बात मानने से ही, रसूल की कही हुई बातों के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने से ही अपने दिल को तसल्ली मिलता है। मोहतरम हजरात, तरह तरह के लोग समझ सुकून जगह जगह ढूंढते फिरते हैं, लेकिन असल सुकून तो रब की इबादत में है। जिसने रब को राजी किया उसका
आखिरत समझ गया, जिसने रब को ठोकर मारा और जिसने रब की कही बातों के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारा, उसने अपनी जिंदगी को बेकार कर दिया। साहिब हजरत तो कह रहा था रजुल कल्बु मुअल्लिमुन फिल मसाजिद, वह आदमी जिसका दिल मस्जिदों में अटका हुआ हो, जो अल्लाह ताला की इबादत करता हो, इस तरह के वो जहर की नमाज पढ़ता हो तो असर के मुंतजर रहता हो कि कब आएगा असर का वक्त और नमाज पढ़ूंगा और इत्मीनान में कल्ब हासिल करूंगा। सामीन हजरत उनमें से अब चौथा शख्स होगा अल्लाह ताला के अर्शे साये में जगह पाने वाला चौथा शख्स होगा, और वो जिलाने तहब्बा फिल्लाह इस्तमा अलैहि व तफर्रक अलैहि, वो दो आदमी होंगे जिसने आपस में अल्लाह की रजा की खातिर मोहब्बत की हो और फिर अल्लाह ताला की रजा की खातिर जुदा जुदा हो। मिसाल के तौर पर बकर और ज़ैद सिर्फ और सिर्फ आपस में इस तौर पर मोहब्बत करते हैं कि वो दोनों अल्लाह ताला की कही हुई बातों के मुताबिक इस्लाम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार रहा हो। अगर ज़ैद इस्लाम को छोड़ दे, इस्लाम की कही हुई बातों को ना माने, तो बकर उससे दुश्मनी इस तौर इस शर्त पर मोड़ लेता है दुश्मनी कि वो रब की कही हुई बातों के मुताबिक इस्लाम के इस्लाम का फॉलो ना होने के बिना पर उसको उससे दुश्मनी करता हो। मुहतरम हज़रात और जुदा ने तहब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रक अलैहि, वो दो आदमी होगा जो आपस में एक दूसरे से मोहब्बत अल्लाह की रजा के खातिर करता हो। मुहतरम हज़रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी ईमान की लज्जत और ईमान की चाशनी उस वक्त तीन चीजों के जरिए से पाता है, जैसे एक चीज ये है कि आदमी मोहब्बत करे एक दूसरे से अल्लाह की रजा के खातिर। और पांचवा शख्स होगा, पांचवा शख्स होगा वरजुलुन दादु इमरातु जात मनसिब व जमाल فقال اني اخاف الله, वो आदमी होगा जिसको किसी खूबसूरत मालदार औरत ने दावत जिना दी हो और वो कहता हो इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह तबारक व तआला से डरता हूं, वो गुनाहों से अल्लाह से डरकर कहता है कि ये गुनाह हमारे ऊपर हराम है, लिहाजा मैं इसको कर नहीं सकता हूं। मतलब हजरात जवानी के आलम में इंसान मुब्तला हो और वो उस शख्स को किसी खूबसूरत ऊपर से मालदार औरत भी दावत-ए-ज़िना दें और तो उससे बचना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन उन लोगों के लिए बचना बहुत ही आसान होता है, बहुत ही आसान होता है जो लोग अल्लाह तबारक व तआला से डरता हो। जैसे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज से मिस्र की बीवी ने दावत जिना दी थी, अपने शाही महल में दावत जिना दी थी, तो उसने कहा था माज अल्लाह, अल्लाह की पनाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से डर कर अपने आप को अपने दामन को जिनाकारी और गुनाह से बचा लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के उसके बाद उसकी बीवी उस पर इल्जाम लगा के जेल भेज यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल भेज दिया गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल जाना पसंद किया, लेकिन दावत गुनाह के काम पर अपने आप को आगे नहीं बढ़ाया। मोहतरम हजरत इस वाकया से पता चलता है हकीकत में जो मोमिन है ना, हकीकत में जो मोमिन है वह अल्लाह का अपने दामन को गुनाह से बचा सकता है। सामीन हजरत उनमें से छठा शख्स होगा, رجلٌ تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله, وہ آدمی ہوگا جس نے اس طرح صدقہ کیا کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چل سکا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا دان و خیرات کیا۔ محترم حضرات انتہائی چھپ چھپ کے صدقہ کرنا چاہیے۔ آج کل ہمارے معاشرہ میں جلسہ جلوس میں یہ رواج عام ہوتا ہے کہ اگر کوئی مالدار آدمی दान करता है तो उसको उस वक्त तक सुकून नहीं मिलता है जब तक वह ऐलान ना करवा ले, बोले साहब आप मेरे बारे में ऐलान कर दीजिए फलां शख्स ने इतना हजार दान किया इतना हजार दान किया, वो सुकून एक कदम हासिल नहीं होता। दोस्तों इस कदर अगर ऐसे दान करो दान और खैरात करोगे तो यही दिखावे की खातिर दान और खैरात करोगे तो कल क्यामत के दिन तुम्हारे मुंह पर मार दिया जाएगा, इसी दान को कबूल नहीं किया जाएगा। सामी ने हजार होना तो ये चाहिए कि चुप चुप के सदका करें, बाएं हाथ को भी पता ना चल सके कि दाएं हाथ ने क्या खर्च किया। सामी ने हजरात आजकल के नौजवान यूं ही पार्टियों में दोस्तों के साथ पार्टियों में तो हजारों रुपया खर्च कर देते हैं,
कर देते हैं, लेकिन मौली साहब उससे चंदा मांगने जाएं तो तरह तरह के बहाने बनाते हैं, तरह तरह के बहाने बनाते हैं। इसी तरह और एक बुराई हमारे इस माशरा के अंदर पाई जाती है कि अगर कोई पढ़ाता है, मौली साहब पढ़ाता है, वो फीस मांगने जाता है तो तरह तरह के बहाने करते हैं। नेकी का काम है यारो, नेकी का काम है अपने बच्चों को तालीम देना, ये नेकी का काम है, तो फिर क्यों इसमें पीछे रहे दो फीस देने में। मोहतरम हजरात, अल्लाह तबारक व तआला की राह में ज्यादा से ज्यादा खर्च किया करो, और वक्त होते चला है इसीलिए मैं अपने बातों को मुख्तसर करते हुए बयान करूंगा इंशाल्लाह। और उसमें से सातवां शख्स होगा और रजुलुन ذكر الله حاليا ففاضت عيناه अशेलाही के हकदार में से सातवां शख्स होगा वो आदमी जिसने तन्हाई में अल्लाह तबारक व तआला को याद किया और उसके आंखों से आंसू बह पड़ा हो। सामिन हजरात, यूं ही तो दिखावे के तौर पर बहुत लोग रोते हैं, लेकिन यहाँ शब्द अल्लाह ने यह रख दी है कि तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करता हो, अपने गुनाहों को याद करता हो और ये सोचता हो कि इस साल में मैंने कितना गुनाह किया, इस महीने में कितना गुनाह किया, इस हफ्ते में कितना गुनाह किया, वो सोच के रोंगटे खड़े हो जाता हो, अल्लाह ताला के खौफ से लरज जाता हो और वो सोचता हो कि अल्लाह ताला के हम नाफरमान बंदों में शामिल हो गए हैं। इसी वजह से वो तन्हाई में अल्लाह ताला को याद करके रोता हो। ऐसे बंदा को अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन जब बहुत ही हौलनाक होगा, हर कोई अपने परेशानियों में मुब्तला होगा, उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इस ऐसे बंदे को अपने साये अर्शे साये में अपने साये के नीचे छिपा देगा। सामिन हजरात, वक्त होते चला है, यही से मैं अपने बातों को खत्म करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तू हम सब को इन सात खुश नसीबों में शुमार फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन तू हम में से जो बेनमाजी है उसको पक्का सच्चा नमाजी बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तू हमें हलाल और हराम कमाई के दरमियान फर्क करने की तौफीक दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हम में से नौजवान जो अपने वक्त को यूं ही गवा देते हैं उनको अपने वक्त को सही इस्तेमाल करने की तौफीक दे। या अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हम में से बीमार है उसकी बीमारी को तू दूर फरमा। या अल्लाह रब्बुल आलमीन जो फौत हो गए हैं कब्र में मदफून है, या अल्लाह तबारक व तआला उसकी कब्र को नूर से नेकियों से कुशादा कर दे। या अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें से जो गुनाहगार है, खताकार है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम बनते हैं लेकिन तेरे ही बनते हैं, तो तू अगर माफ नहीं करेगा तो कौन माफ करेगा, तो हम सब को माफ फरमा। आखिर में इस शेर के साथ मैं अपनी तकरीर को खत्म करता हूँ। मानिए ना मानिए ये आप जानिए, मानिए ना मानिए ये आप जानिए, हमको हर नेक और बद हजूर को समझाए जाते हैं। सामिन हजरात, जो बात लोग मौली साहब हजरात बताते हैं उस पर अमल क्या कीजिए, यूं ही एक कान से सुने दूसरे कान से पास कर दिए, इस तरह ना क्या कीजिए, ये तो एक तरह के अमानत में खयानत करना हुआ। सामिन हजरत, इस तरह के ना करें। بسم الله الرحمن الرحيم.